तो इसका देख सकते हैं दोस्तों, सॉकेट वगैरह बहुत ही मजबूत दिया हुआ है। और थोड़ा हम जूम करते हैं, इसका स्पाइडर वगैरह दिखाते हैं आप लोगों को। आप लोग देख सकते हैं इसका वायर भी सील्ड है ताकि गर्म होने पर कटे ना। दोस्तों स्वेटन कंपनी अपने प्रोडक्ट पे बहुत ही ध्यान दे रही है, काफ़ी दिन से चला रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। 3 साल हो गया, अभी एक भी स्पीकर जला नहीं है। और ये चलाने वाले पर